चिट्टी धी दी मां तले फाली मैं देख फोटो दूए नाते मादी या ओ कैसे चलो सही। अस्सलाम वालेकुम। ये बकरी है जी जेडी सेल करनी है ना, 2 बच्चे दोई नारे तले, देसी है मेरे ख्याल है। कितना सुआ है? त्रीजा सुआ चली ओ गया ना पा केड़ी जेडी और बेचनी है? हां दिखा ए सफेद ठीक ए ना ए गब्बन है। हां ना ए तले नारते मादी दूर है नहीं गब्बन है ना इन नाल बेचनी है। हां चलो और इस 2 बच्चे ये भी सेल करनी है के ठीक है। ये तले में बच्चे से मतलब नारे दोई नारे हां नारते मादी ना वो मादी नारे वो चिट्टी ना मादी। चलो ठीक इथे आओ जी। अगर सान मतलब पसंद लेन देना जो कोई बकरी भी था ना ये सेल कर छड़े से। ये तुम्हारा फार्म है इन्होंने जेड़ा तुसा आदे वीडियो बना के कराया मतलब शेयर। ये फार्म इन्होंने उकरानी शुकरानी का निज़ाम है। ये जने जेड़ा दी बकरियां ये मतलब के बग्गा इसदा नाम है।